हेलो मेरे प्यारे बच्चों। आज का हमारा टॉपिक है साउंड ऑफ डबल एल विथ वॉवेल्स ए ई आई ओ यू। सबसे पहले हम लेते हैं वॉवेल ए के साथ। ए प्लस डबल एल ऑल। अब देखिए आगे, ब प्लस ऑल बॉल, क प्लस ऑल कॉल, ह प्लस ऑल हॉल, म प्लस ऑल मॉल, ट प्लस ऑल टॉल एंड डब्ल्यू का साउंड होता है व प्लस ऑल वॉल। नेक्स्ट है हमारा साउंड ऑफ डबल एल विथ वॉवेल ई। सबसे पहले ई प्लस एल करेंगे, एल फिर ब एल बेल। सी का साउंड होता है क, लेकिन सी के पास जब ई होता है तब उसका साउंड स हो जाता है, तो इसीलिए हम पढ़ेंगे सेल। एच प्लस एल हेल, एफ प्लस एल फेल, य प्लस एल यल, व प्लस एल वेल, स प्लस एल सेल, ट प्लस एल टेल। नेक्स्ट है हमारा साउंड ऑफ डबल एल विथ वॉवेल आई। अब सबसे पहले आई प्लस डबल एल करेंगे तो इल। इल का भी मीनिंग होता है बीमार। ब प्लस इल बिल, फ प्लस इल फिल, ह प्लस इल हिल, ट प्लस इल टिल, व प्लस इल विल एंड प प्लस इल पिल। अब हम लेंगे साउंड ऑफ डबल एल विथ वॉवेल ओ। सबसे पहले ओ प्लस एल डबल एल किया तो ऑल, लेकिन यहाँ पे जैसे कि ओ के दो साउंड होते हैं, ओ भी होता है और ओ भी होता है, तो यहाँ पे देखेंगे ड प्लस ऑल डॉल, र प्लस ऑल, यहाँ पे लॉन्ग साउंड हो जाएगा थोड़ा सा, रोल, स्क्र प्लस ओल, स्क्रोल, स्ट्रोल एंड एनरोल। अब मैं आपको बताऊंगी साउंड ऑफ डबल एल विथ वॉवेल यू। यू का साउंड वैसे तो अ होता है, लेकिन यहाँ पे जब वो डबल एल के साथ ऐड होता है तो यहाँ पे अ भी होता है और ऊ भी होता है। जैसे कि ड प्लस अल डल, प प्लस अल नहीं होगा, उल पुल, फुल एंड बुल। यहाँ पे देखिए यू के डबल एल के साथ दो साउंड यूज होते हैं, एक अ और एक ऊ। आप जैसे रीड करेंगे धीरे धीरे आपको समझ में आता जाएगा कहाँ पे कैसे रीड करना है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।